आपने स्टार्ट कर दिया तो क्या दिक्कत आ रही थी? घूम नहीं रहा था? नहीं, बिल्कुल जाम हो गई थी ना, घूम रहा था कुछ नहीं। फिर मैंने पानी हटा के भी उसको घुमाया, हाँ। बिल्कुल वो घूम नहीं रहा था। अच्छा, जैसे इसके अभी पहले भी भाई मैंने क्या कंप्लेंट करने के पहले भी घुमा के देखा, ये घूम नहीं रहा था। या अभी ये घूम रहा अंदर है। जो आवाज़ आ रही थी, ऐसा गूं करके ये आवाज़ आ रही थी कि आवाज़ भी नहीं ये आ रही? ऐसी नहीं, आवाज भी नहीं आ रही थी। बिल्कुल अच्छा। एकदम ये बंद था। एकदम अजीब सी छोटी सी आवाज आ रही थी बस। वैसा करके अभी वो क्या होता है, इसका जैसा गियर बॉक्स है ना, वो जाम हो गया है। उसका रीज़न क्या होता है, जैसे आप कपड़े, अगर कभी भी आप कपड़े धुल रहे हैं ना, तो कपड़े में जो है पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही आप रखिए। उससे क्या नहीं, रहेगा? ज्यादा ही रखा, मुझे क्या लगा कि ज्यादा की वजह से हो गया नहीं नहीं, होगा। जैसा तो मैं जैसा क्या होता है, जो जाम मोस्टली जो जाम होता है उसका रीज़न क्या होता है, जैसे हम लोग ने कपड़े डाल दिए, तो कपड़े में जितना ज़्यादा पानी रहेगा तो क्या होगा, जो अंदर का जो पल्थिएट है, जो फोर्स जनरेट करता है, वो क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज स्मूथली घुमाएगा। और अगर क्या होता है, जैसे कपड़े हमने ऐसे डाल दिए और पानी कम है, तो ये पूरा लोड जो है उसके ऊपर जाएगा और कपड़े भी आपके कम अच्छे वॉश होंगे और उसके ऊपर एक्चुअल लोड। में पानी पहले डालती हूँ, उसके बाद कपड़े डालती हूँ, हम्म। पूरा निरमा वगैरह ये हाँ, वो करके। ठीक है। बट लेकिन जब भी आप कपड़े डाल लें तो पानी ऐसा आप करिए, कपड़े जो है आराम से स्मूथली जो है, थोड़ा इतना कम से कम, जैसे इतने कपड़े तो आपको इतना पानी जो है इसके ऊपर होना चाहिए, नहीं ठीक नहीं, है? मुझे नहीं लग रहा कि मैंने कम पानी रखा है, वो नहीं, चलिए प्रोडक्ट ठीक में ही ठीक। दिक्कत है। चलिए ठीक है, मैं उसको कर दे रहा हूँ, ठीक है। इसमें जो प्रॉब्लम थी आपने कस्टमर के मुंह से तो सुन ही लिया, लेकिन अभी मैं आपको बताऊं, जो 80% 90% वॉशिंग मशीन फेलियर होने का रेशियोज क्या होता है, जो यूज़ करने का मेन तरीका होता है, उसको आप बदलोगे तो वॉशिंग मशीन की लाइफ सालों साल चलेगी। सिर्फ आपको क्या करना, वॉशिंग मशीन यूज़ करने से पहले आपको ड्रम के अंदर पानी ज़्यादा से ज़्यादा लेना है कपड़े के हिसाब से। उसमें डिटर्जेंट अगर डायरेक्ट डाल रहे हो तो ठीक है, नहीं तो पहले बाहर घोल लेना है। लिक्विड अगर आप यूज़ कर रहे हो तो बहुत बेहतर है, उसके बाद आप यूज़ करो। तो उसमें क्या होगा, आपका सबसे कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगा, क्योंकि स्मूथली जो है, जो फोर्स जनरेट करता है पल्थिएटर, उस फोर्स से कपड़े एक जगह से दूसरी जगह आराम से घूमेंगे। वॉशिंग क्वालिटी भी होगी, इलेक्ट्रिसिटी कम कंजप्शन होगा। और टोटली हम लोग सबसे पहले इस कॉमन नट को रिमूव करेंगे इसका गियर बॉक्स चेंज करने के लिए। जैसे कि हमने घुमा के निकाल लिया तो हमारा पल्थिएटर अभी बाहर आ जाएगा। और कभी कपड़े के में कभी आपके स्पॉट्स आ रहे हैं या मिट्टी आ रही, तो इसी पल्थिएटर को आप रिमूव करके अंदर की जो मिट्टी है, रेसे हैं, धागे हैं, कॉइन है, ये सारी चीज़ें आप क्लीन भी कर सकते हो। और अभी हम लोग ने जैसे इसको निकाला है, और पानी कभी भी आपको वॉशिंग मशीन के अंदर पानी भर के छोड़ना नहीं, ये नहीं, यहाँ से पानी लीक होता है जिससे गियर बॉक्स आपका लीकेज हो जाता है और ख़राब भी। दूसरा, हमने इसका पीछे का बैक पैनल ओपन कर लिया। बैक पैनल ओपन करने के बाद जितनी सारी वायरिंग है साइड साइड पे, वहाँ पे हम लोग खोल देंगे, चूँकि इसका नीचे का बेस हमें निकालना है। और यहाँ पे एक जो स्पिन मोटर वाले एक नट है उसको, और यहाँ पे हम लोग जो निकालेंगे इसके बेल्ट को निकाल देंगे, क्योंकि हम लोग पीछे का जो इसका बेस है, उस बेस को जब भी हम लोग निकालेंगे तभी हमारी वॉशिंग मशीन जो है, बेस इसका ओपन हो जाएगा, तभी हम लोग इजली इसका गियर बॉक्स को हम लोग चेंज कर पाएंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हो, बेल्ट हमने पीछे बैक पैनल ओपन किया। बैक पैनल ओपन करने के बाद यहाँ पे हम लोग बेल्ट को, और एक यहाँ पे जो हमारा एक नट लगा हुआ है जो, जिससे हमारा स्पिन वाला ड्रम कनेक्ट है, इस वाले नट को हम लोग निकाल देंगे। जब भी इसको निकालेंगे तो ये जो पूरा ऊपर का है, ऊपर का जो इनर पूरा ड्रम है, वो पूरा जो है बाहर हो जाएगा। और उसके साथ साथ यहाँ पे हम लोग इस चीज़ को निकाल दें, जो हमारे इस ये आपका स्टॉपर है। जब भी हम लोग स्पिन यूज़ करते हैं ड्रम को घुमाते समय, यही है जो ड्रम को रोकता है। इस चीज़ को हमें निकाल लेना है, और निकालने के बाद ही ये सब खोलने के बाद अभी जो बचेगा, वो जो बेस के सारे स्क्रूज लगे हुए हैं, इस स्क्रूज को हमें एक एक करके सारे स्क्रूज को ओपन कर लेना है। जब भी हम लोग इस सारे स्क्रूज को निकाल लेंगे तो हमारा जो बेस है पूरा आराम से खुल के बाहर आ जाएगा। और अब बेस ओपन हो गया, वॉशिंग मशीन पूरी खुल चुकी है। ये गियर बॉक्स है जिसे हमें रिप्लेस करना है। और रिप्लेस करने के लिए अभी हम लोग इस वाले गियर बॉक्स को निकालेंगे। अभी आप ये देख रहे हैं, इसमें एक स्पिन मोटर लगी हुई है, ये दूसरी वॉश मोटर है। वॉश मोटर जो है, वॉश मोटर और बेल्ट जो है इससे कनेक्ट होता है, जो कि क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज जब टाइमर से सप्लाई आती है तभी वो क्या करता है, इसको रोटेट करता है और आपके कपड़े जो हैं वो वॉश होते हैं। और जैसे कि आप देख रहे हो, अभी हम लोग इस गियर बॉक्स को जो है वो निकालें। गियर बॉक्स निकालने के लिए जैसे कि आप देख रहे हो, इसमें जो है 4 स्क्रूज लगे हुए हैं ये अंदर अंदर, तो हमें उन चारों स्क्रूज को पहले निकालना पड़ेगा। तो हमारा गियर बॉक्स जो है टोटल जो है एकदम बाहर आ जाएगा इस तरह से। अभी हम लोग इस मशीन की मदद से चारों स्क्रूज को इस तरह से कनेक्ट करके ओपन करेंगे, तो ये हमारे चारों स्क्रूज आराम से निकल जाएंगे बाहर। जब भी आराम से बाहर निकल जाएंगे तो हमारा गियर बॉक्स भी पूरा बाहर आ जाएगा। गियर बॉक्स में जो प्रॉब्लम्स क्या हो रही थी कि जब ये मोटर रोटेट करता था कुछ टाइम तो चला, बीच में मैकेनिकल जाम होता था, चूँकि ये हमारा
मैकेनिकल डिवाइस है। अगर इसमें कुछ मोटर या चीज़ें होती तो ये इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता, और इलेक्ट्रिकल प्लस मैकेनिकल डिवाइस होता। तो अभी ये सिर्फ मैकेनिज़्म है, तो मैकेनिज़्म भी बोलते हैं लोग, इसको हम केसिंग असेंबली बोलते हैं, और ये हम लोग गियर बॉक्स भी बोलते हैं। तो अभी हम लोग गियर बॉक्स को निकाल दें, और अभी हम लोग इसके अंदर जो है दूसरा नया गियर बॉक्स, जैसे कि आप देख रहे हो यही वो गियर बॉक्स है जिसमें ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा था। और यहीं ड्रम से के जब अंदर भी हम ज़्यादा लोग पानी ड्रम के अंदर भरकर ज़्यादा छोड़ते पानी हैं फिल होता है तब। तो यहाँ से पानी धीरे धीरे लीकेज होता है, जिससे गियर बॉक्स ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ये दूसरा गियर बॉक्स है जिसे अभी हम लोग इसके अंदर फिट करेंगे। हूबहू सेम रहेगा, दूसरा में डिफरेंट लगाना नहीं है। तो सेम इसी तरह का गियर बॉक्स को जैसे हमने ओपन किया था उसी हिसाब से इसके चारों स्क्रूज जहाँ पे लगने हैं और चारों को सेंटर पे करके इस तरह से हम लोग पुश करेंगे, तो वहाँ पे आपका ये फंस जाएगा। फंसने के बाद जो है हमें पूरा सेंटर से देख लें, एकदम प्रॉपर तरीके से बैठा होना चाहिए। जो होल्स हैं एक दूसरे के होल्स जो है दिखने चाहिए, प्रॉपर कनेक्ट होना चाहिए। नहीं तो अगर गलत रहेगा तो आप स्क्रूज दूसरी जगह लगा दोगे तो ड्रम के अंदर छेद भी हो सकता है। तो स्क्रूज उस टर्मिनल पर देख के हमें प्रॉपर एक एक करके चारों स्क्रूज को एक बार तो हम लोग मशीन की मदद से इसको कसेंगे, फिर इसको कसने के बाद एक बार हम लोग फिर से इसको दोबारा जो है मैनुअल भी चेक करेंगे कि कभी मान लो लूज कनेक्टिविटी बिल्कुल होनी नहीं चाहिए। क्योंकि जो कपड़े आपके अंदर वॉश होते हैं पूरा फोर्स यहीं से जनरेट होता है जिसके अंदर जो है आपके कपड़े वॉश होते हैं। क्लॉक और एंटी क्लॉक वाइज की बात जो हमने बताया, इसका सिर्फ एक ही पेस ये रहता है कि जैसे ही हमारी मोटर एक बार क्लॉक के लिए रोटेट करेगी तो क्लॉक पल थिएटर घूमेगा, दूसरी बार एंटी क्लॉक वाइज करेगी तो एंटी क्लॉक वाइज घूमेगा। और कुछ टाइम जैसे सोकिंग के लिए रहता है तो ये एकदम सॉफ्ट पड़ा रहता है। और जो हमारा मोटर ऑपरेट होता है उसको जो है टाइमर से सप्लाई आती है, एक बार क्लॉकवाइज आएगी एक बार एंटी क्लॉकवाइज। तो टाइमर का जो पर्टिकुलर काम होता है, जैसे घड़ी की सुई आपकी घूमती है उस तरह से वो घूमता है, और गियर बॉक्स उसी हिसाब से मूवमेंट से घूमता रहेगा, जो कि अंदर लगे हुए पल थिएटर को घुमाता रहता है, जिससे पल थिएटर जितनी बार आपके कपड़े उसके कनेक्ट में आते हैं उतनी अच्छी वॉशिंग होती है। इसके लिए हमने आपको बोला कि पानी जितना अच्छा रहेगा इस चीज़ के ऊपर उतना ही कम प्रेशर आएगा। अभी जैसे कि आपका गाड़ी हो गया, गाड़ी में आप लोग हम लोग जो डालते हैं उसके अंदर मोबिल क्या करता है, गाड़ी को स्मूथ कर देता है। अंदर के जो उसके अंदर रिंग पिस्टन कनेक्टिंग रॉड ये सारी चीज़ें हैं वो स्मूथ चलती रहती है। वैसे इसके अंदर होता है कि यहाँ पे तो अंदर जो है ग्रीस ये सारी चीज़ें डली होती है, प्लस जगह जिस तरह से हमने ओपन किया था उसी तरह से हमने इसको फिक्स कर दिया। जैसे कि आप देख रहे हो ये वाला एक हमारा कॉमन नट भी रहता है और इसके साथ एक बोल्ट भी रहता है जो कनेक्ट रहता है। और उसके साथ साथ ये जो है हमारी वॉश वाली मोटर, अभी वॉश वाली मोटर भी कभी अगर आपकी लूज़ हो जाती है और बेल्ट पलथी है उसको नहीं घुमा पा रहा, तो यहाँ से उसको भी हम लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज़ है उसको हम लोग ओपन करके स्क्रूज को ओपन करके उसको जो है टाइट या लूज़ जो है बेल्ट अगर कभी लूज़ हो गई तो यहाँ से हम लोग बेल्ट को भी टाइट कर सकते हैं मोटर को ओपन करके। हमने वो उसका काम कर लिया। और अभी हम लोग बैक पैनल को भी ऐसे लगा देंगे। बैक पैनल को लगाने के बाद जो है फिर हम लोग एक बार वॉशिंग मशीन को टेस्ट करेंगे। इसके पहले हम लोग इसमें बैक पैनल को लगाने के बाद जैसे कि आप देख रहे हो ये हमारा जो है जहाँ पे हम लोग पल थिएटर लगाते हैं, जो अभी हमने गियर बॉक्स लगाया उसका जो दूसरा वाला सिरा होता है इधर होता है, और अभी हम लोग इस गियर पल थिएटर को उसी के स्लॉट्स पे इस तरह से फिक्स कर देंगे। और ये जो कॉमन वाला नट है, कॉमन वाला नट भी हमें लगा के कस देना है। तो ये कॉमन वाला नट जो है आपके गियर बॉक्स के जो आपने सापट थी सापट पे जाके उस पर कनेक्ट हो गया और अच्छी तरह से कनेक्ट हो गया, जिससे कि मेन फोर्स जो है हमने आपको बताया कि यही पल थिएटर है जो कपड़े को वॉश करता है। और ये इसके ऊपर का कैप है, कैप का मतलब जो कपड़े आपके फटे ना ये पूरा कवर करके रखता है। तो अभी आपका वॉशिंग मशीन के अंदर का जो आपने देखा कि हमने इसका गियर बॉक्स किस तरह से निकाल के किस तरह से चेंज किया, गियर बॉक्स के अंदर प्रॉब्लम क्या थी और आप इसमें क्या चीज़ें ऐसे करेंगे जिससे कि आपकी वॉशिंग मशीन के अंदर दिक्कत ना है। पानी ज़्यादा होना चाहिए, सर्फ आप ऊपर से डाल के मिक्स करके फिर आप यूज़ करिए। और अभी एक बार हम लोग जान लेंगे कि इसमें जो आपका फंक्शन है उसको आपको कैसे यूज़ करना है। एक बार तो हमने वॉशिंग मशीन को चला के देख लिया है। वॉशिंग मशीन अभी पहले भी तो चल रही थी, बट इसमें जो दिक्कत आ रही थी वो हमने आपको बताया कि ये दिक्कत थी, और कस्टमर ने भी बताया कि वॉशिंग मशीन के अंदर ये दिक्कत आ रही है। और अभी इसमें हमें 3-4 चीज़ों का ध्यान देना है। कपड़े डालने हैं, कपड़े जब भी डालने हैं हमें कपड़े खोल के डालने हैं। सबसे पहले हम लोग ड्रम के अंदर पानी फिलअप करेंगे, उसके बाद डिटर्जेंट आपके पास अगर पाउडर है तो उसको बाहर घोल के ही डालिए, और अगर लिक्विड है तो अंदर डाल दीजिए और कपड़े को खोल के उसके अंदर फिल करना है।
और टाइम टू टाइम आपको उसकी सर्विस करना है। सर्विस करने के लिए उसका फिल्टर आपको निकाल के साफ कर लेना है। जैसे हमने पल्थिएटर निकाला था, पल्थिएटर निकाल के आपको उसके बाद कोई दिक्कत होगी तो फोन करेंगे। ठीक है। ये तुरंत वॉशिंग तो दिक्कत आती नहीं है। वॉशिंग हो गया। अब स्पिन बाकी एक बार मैं आपको बता देता हूँ। जैसा ये वॉशिंग का है 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट के लिए नॉर्मल वॉश है, और 15 मिनट से लेके आपका 35 मिनट का अगर कपड़े आपको भिगा के रखना है उसके लिए। प्लस जो आपने कपड़े इसके अंदर डालने हैं वो कपड़े कौन सी कैटेगरी के हैं। जैसे पार्टी वेयर के कपड़े हैं तो डेलिकेट हो गया, और सॉफ्ट कपड़े हैं तो आपका जेंटल है। नॉर्मल रोज़मर्रा के कपड़े आपके नॉर्मल हैं, और जीन्स है तो उसके लिए स्ट्रॉन्ग है। अच्छा। और यहाँ पे जब ये वॉशिंग या रिंस करना तो यहाँ पे रहेगा पानी ड्रेन करने के लिए आपको कर देंगे तो पानी आपका ड्रेन आउट हो जाएगा। प्लस इसके साथ साथ आपका स्पिन है। अगर आपके जेंटल डेलिकेट से या जेंटल हैं तो आपको ये 2 से 4 मिनट करना है, और अगर आपके नॉर्मल हैं तो आपको 6 मिनट, अगर स्ट्रॉन्ग है तो 8 से 10 मिनट आपको करना है। ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए